बात है कि जब अब बर्फ पड़ेगी ना जी, तो बहुत भारी पड़ेगी। बहुत भारी पड़ेगी। हाँ, आप बोलोगे रात के 11-12 बजे में जाऊंगा, फिर कहाँ जाओगे? It's gonna यहाँ be पे worth it, bro. हाँ, It's gonna be worth it. I've done it. हेलो, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते एवरीवन फ्रॉम गुलमर्ग। देखिए, मैं अभी कश्मीर के बारामुल्ला डिस्ट्रिक्ट में हूँ और ये है गुलमर्ग और यहाँ पे स्नोफॉल हो रही है और मेरा इरादा है कि यहाँ पे हम टेंट लगाएंगे और रात यहीं पे स्टे करेंगे। तो जब मैं पिछली बार आया था तो मैंने वहाँ पे टेंट लगाया था, उस वाली जगह पे लगा सकते हैं ना। टेंट टेंट कहाँ लगाएगा बर्फ में यार? वहाँ पे उधर जहाँ पे मैंने पिछली बार लगाया था। अच्छा अच्छा, हाँ आज भी लगाएगा वही। हाँ हाँ। ठंड लगेगी। ओह शिट, ओह। ये साथ में चलो ऊपर ही लगाएगा। ठंड तो लगेगी, बिल्कुल लगेगी। पिछली बार हमने टेंट लगाया था, वहाँ पे लगाया था, लेकिन वहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं, अभी स्नो हो रही है, जितने भी टूरिस्ट लोग आए हुए हैं यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं। तो उस भीड़ भाड़ से हट के मैंने सोचा है कि यहाँ पे टेंट लगाते हैं। और आप देखिए चारों तरफ का नज़ारा देखिए, यहाँ से 300 मीटर पे मार्केट है और आप देख सकते हैं। अब क्या करते हैं कि आप टेंट लगा देते हैं ना। अंकल हमारे साथ आ गए यहाँ तक। जैसे ये सारा सामान निकालना पड़ेगा। शिट शिट, कौन Nova. Vamos chamamos. देखिए भाई, ऐसा है कि हमारा टेंट लग चुका है। अब क्या करते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्नोफॉल तेज़ हो रही है, पूरे सामान पे मेरे स्नो पड़ गया है। हाँ शट, अब इसे जल्द से जल्द देख के अंदर जाना पड़ेगा। बहुत ठंडे भाई, बहुत ठंडे। जी जी, हमने टेंट भी लगा लिया और सामान भी अंदर रख दिया है। और ये भाई साहब अभी आए हैं कावा पीछने। काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही है तो कावा पीते हैं। कश्मीरी कावा से थोड़ा बहुत अंदर गर्मी आ जाएगी, बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। जल्दी पिला दीजिए, फिर मैं अंदर जाऊँगा। कोई बात नहीं। कितनी की है? 30 रुपये की भैया। ओके, हाँ, मज़ा आ गया। रह जाऊँगा ना रात में यहाँ पे, कोई मुश्किल तो नहीं होगा? नहीं, यहाँ कोई मुश्किल नहीं है ना? यहाँ कोई नहीं। कोई टेंशन, बर्फ ज्यादा गिर गया ना जी जी, तो यहाँ इतना ऊंचा गिरता है। चलिए कोई बात नहीं, आज देख लेते हैं हाँ। क्या सीन रहता है। आप देख सकते हैं पूरे टेंट पे मेरे बर्फ़ जमना शुरू हो गया है और आज का जो एक्सपीरियंस होने वाला है ना, सच में मज़ा आने वाला है आज। बर्फ़ के ऊपर ये मेरा पहला कैंपिंग है और अब क्या करते हैं ना, टेंट बिल्कुल ठंडा हो गया, बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है। पता नहीं ये फोम सह पाएगा कि नहीं सह पाएगा। मुझे लगता है कि फ़ोम काम करेगा, कुछ हद तक 50% तक काम करेगा। ये कांगड़ी शायद मेरी जान बचाए। कांगड़ी की तपिश भी कम हो गई है इसमें, जो बर्फ़ पड़ा ना उसकी वजह से। शिट, अब क्या करते हैं ना कि सामान का सेटअप कर देते हैं। इस बैग को इधर रख देते हैं और इसमें से जो भी खाने पीने का सामान है, पिछली बार जैसे मैंने कैंपिंग किया था, इधर किचन बना लेते हैं और सारा सामान निकाल के इधर रख देते हैं। ये वाला जैकेट मुझे पहनना ही पड़ेगा क्योंकि इस जैकेट से काम चलने वाला नहीं है। देखते हैं।
गले में खराश भी होने लगी है। चाय की पत्ती, ये चिकन लाया मैंने, आज फिर से चिकन का ही कुछ आइटम बनाएंगे क्योंकि ठंड काफ़ी ज़्यादा लग रही है, इसलिए कॉफ़ी बना लेते सबसे पहले ताकि थोड़ी सी ना गर्मी मिल जाए हमें। ऐसा लग रहा है कि खांसी आने वाली है, इसलिए मफलर है, मफलर को लपेट लेते हैं ताकि मुझे थोड़ी सी गर्मी मिले और मैं अपने आप की हिफाजत कर पाऊँ थोड़ी। मुझे ये वाला जैकेट उतारना पड़ेगा और ये वाला जैकेट पहनना होगा क्योंकि इससे ठंड नहीं जाएगी, मालूम लग गया मुझे। और मैं ऐसा कोई भी जोखिम नहीं उठाना चाहता, इसलिए हमेशा अपने लिमिट को हमेशा इंसान को जानना चाहिए कि आप कितने लिमिट तक सर्वाइव कर सकते हैं। ये जैकेट मुझे गर्मी देगी अच्छी खासी। इस जैकेट के ऊपर से ये वाला जैकेट, अब देखते हैं कैसे लगती है ठंड। हमने यहाँ पे अपना किचन सेटअप कर लिया है और ये कांगरी में इतनी स्नो पड़ी कि ये ठंडा हो गया। अब इसमें एकदम बिल्कुल हल्की हल्की तपिश है। अब मैं क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है। खैर अब जल्दी से ना फटाफट कॉफ़ी बनाते हैं। ये देखिए अंदर में भी बर्फ़ है। गैस चलेगा तो थोड़ी बहुत गर्मी टेंट में आ जाएगी, इसमें कोई शक नहीं है। ये यार चीनी डालना ही भूल गया मैं। चलो ठीक है। क्या कह रहे? रात को इधर ही बैठना है? जी हाँ, इधर ही रहना है रात को। नहीं रह पाओगे इधर। नहीं रह पाऊंगा? क्यों, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है क्या? एक तो ज़्यादा ठंड, दूसरी बात है कि जब अब बर्फ़ पड़ेगी ना जी, तो बहुत भारी पड़ेगी। बहुत भारी पड़ेगी। हाँ, आप बोलोगे रात की 11-12 बजे मैं जाऊँगा, फिर कहाँ जाओगे? देखते हैं, इस वक्त तो रोशनी करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं, है ना? It's gonna be worth it, bro. हाँ, It's gonna be worth it. I've done it. है ना? हाँ, फोटो निकाल लेगा। ये बर्फ़ पिघलने में बड़ा टाइम लग रहा है। 5 मिनट हो गया, अभी तक ये पिघला नहीं है। प्याज हो गया हल्का ब्राउन। अब क्या करते हैं कि इस पे चिकन डाल देते हैं।
तरीके से अब ये ठंडा होता जा रहा है। जहाँ पे मैं बैठा हूँ वहाँ पे ठंडापन महसूस हो रहा है मुझे, क्योंकि मालूम है ये फोम से तो काम नहीं चलेगा, लेकिन क्या करें, मजबूरी है, अभी है नहीं कुछ यहाँ पे और ना कोई जानने वाला है यहाँ पे। जैसे दूध पथरी में हमारे पास ऑप्शन था, वैसा ऑप्शन तो यहाँ पे नहीं है, तो मुझे किसी भी तरीके से रात इसी फोम पे गुजारना पड़ेगा। लेकिन भाई इसका भी एक अलग मज़ा है, ये सारी चीज़ें आपको देखने में बड़ा मज़ा आ रहा होगा। जब आप इस चीज़ को करेंगे ना तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। नमक डाल देते हैं, नमक का मात्रा थोड़ा ज़्यादा रखते हैं। नमक है, इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट है, ये हो गया लाल मिर्च, ये है चिकन मसाला जो कि टेस्ट बढ़ा देगा इस पूरे चिकन का। मैं अभी बाहर आया हूँ और देखिए क्या नज़ारा है मेरे टेंट के बाहर का। लगभग सन्नाटा हो चुका है, लोग जा चुके हैं अपने अपने होटल में और पूरा क्लाउडी हो रहा है और आप देख सकते हैं कि चारों तरफ फॉग ही फॉग है। और ये हमारा टेंट और ये हमारा किचन। अभी क्या है कि चिकन अच्छे से भून चुका है, अब क्या करते हैं कि इसमें थोड़ा चावल निकाल लेते हैं। इतना काफ़ी है। तो आज हम बना रहे हैं पहाड़ी बिरयानी। ये -, टेम्परेचर में चावल को धो लेते हैं ना, चावल को धो लेते हैं, चावल को इसी चिकन में मिक्स कर देंगे और 15-20 मिनट के लिए ऐसे ही पकता हुआ छोड़ देंगे। चावल हो गया धुल के बिल्कुल रेडी। फिर से गैस जलाते हैं और इसमें चावल मिक्स कर देते हैं। मगरिब की अजान हो रही है। इसमें क्या करेंगे, पानी ये डाल दिया इतना, इसमें चावल गल जाएगा और इसको 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देते हैं। उसके बाद रेडी हो जाएगा हमारा पहाड़ी बिरयानी। चावल जो है 70% हो गया है, 30% और गलना बाकी है। जी भाई ऐसा है कि पहाड़ी बिरयानी हो चुका है बिल्कुल रेडी। हल्का सा चावल टाइट है लेकिन खा लूँगा मैं, इतनी ठंड में चलेगा। और दूसरी बात कि बाहर बिल्कुल अंधेरा हो चुका है और टाइम हो रहा है लगभग 6:30 हो गया है। तो बहुत सारी चीज़ें आज की रात में हम एक्सपीरियंस करेंगे और आपसे शेयर करेंगे। तो ऐसा कुछ चल रहा है हमारा कैंपिंग, जो हमारा क्या कहते हैं कांगड़ी था वो भी धोखा दे चुका है। इसकी आग है ना, अब मुश्किल से 1 घंटा या 1.5 घंटा रही होगी। उसके बाद फिर ये ऐसा गायब हुआ, इसके ऊपर जैसे स्नो पड़ी एकदम ठंडा हो गया ये भी हमारी तरह, और धीरे धीरे ये फोम भी ठंडा हो गया है। अब ऐसा करते हैं कि स्लीपिंग बैग खोल देते हैं, क्योंकि स्लीपिंग बैग खोल करके ना इसके अंदर जा करके इसे थोड़ा सा गर्माते हैं। जब मैंने दूध पथरी में कैंपिंग किया था तब ये बड़ा काम आया था, ये वाला स्लीपिंग बैग, और वहाँ भी -3 डिग्री टेम्परेचर था रात में। आज देखते हैं ये काम आता है कि नहीं आता है। स्लीपिंग बैग भी बिल्कुल ठंडा हो गया है, क्या ही बताएं, सब कुछ ठंडा होता जा रहा है। देखिए भाई ऐसा है कि अभी लगभग रात के 8 साढ़े 8 बज रहे हैं। खाना खा लेते हैं। खाना बिल्कुल ठंडा हो गया है, इसे गर्म करना पड़ेगा। ये है आज का हमारा बर्फ़ से बना हुआ, बर्फ़ की पानी से मैंने बनाया है इसे। पता नहीं कितना हद तक ये सही रहेगा। और
ये है पहाड़ी बिरयानी। खुशबू तो बहुत शानदार है, खा के देखते हैं कितना अच्छा बनाया है मैंने। बहुत शानदार, बहुत शानदार। चावल थोड़ा सा टाइट रह गया, थोड़ा सा, लेकिन चलेगा। चिकन का टेस्ट करके बताते हैं आपको चिकन का लायक नहीं बना है। शानदार। देखिए भाई, ऐसा है कि हमने खाना खा लिया और खाना काफ़ी शानदार था। अब क्या करते हैं, सोते हैं और पता नहीं नींद आएगी कि नहीं आएगी, लेकिन उम्मीद करते हैं कि नींद आ जाएगी। और एक बार जब नींद आ जाएगी ना तो सुबह एकदम खुलेगी नींद, मेरे को मालूम है। और पिछली बार भी ऐसे हुआ था जब मैंने कैंपिंग किया था। खैर जो भी हो, अब क्या करेंगे कि आप सोते हैं और आपको ना रात का जो भी एक्सपीरियंस होगा हम आपसे सुबह शेयर करेंगे। उम्मीद करते हैं कि रात अच्छी गुजरेगी हमारी। और क्या बोलूँ मैं, बस मुझे नीचे से ठंड लग रही है। हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन फ्रॉम फ्रोजन गुलमर्ग। देखिए अभी लगभग सुबह के 6 बज रहे हैं और अभी का सीन ये है कि बस रात गुजर गई मेरी। और रात कैसे गुजरी मैं आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा। जो हमारा स्लीपिंग मैट्रेस है ये बिल्कुल बेकार है, बिल्कुल बेकार। आज हमने टेस्ट कर लिया और मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई कि डीकैथलॉन से हमने वो ऑर्डर नहीं किया। और स्लीपिंग मैट्रेस आता है जिसमें एयर भर के उसे बिछा लेते हैं ताकि बॉडी और जो सरफेस है उसमें गैप आ जाए। तो हमने ऐसा कुछ नहीं लिया था। और अगर आप भी ऐसा कुछ एडवेंचर करने वाले हैं तो इस बात का ख्याल रखना यार। रात में ऐसा हो रहा था कि इस तरफ करवट ले रहे हैं तो इधर से ठंड लग रही है, इस तरफ करवट ले रहे हैं तो इधर से ठंड लग रही है। गले में खराश भी आ चुका है, टॉन्सिल बढ़ चुका है, लगता है कि बहुत भयानक खांसी आने वाली है। और ये समझ लीजिए कि ये मेरी ज़िंदगी का सबसे टफेस्ट ट्रैप था। और सब्सक्राइब कर देना यार, बिना सब्सक्राइब के नहीं जाना है। अभी क्या करेंगे, दोनों अंगूठा जो है पैर का वो बिल्कुल जम सा गया है। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था ये मेरी ज़िंदगी का, ये हमेशा याद रहेगा। और कभी मैं अगर वीडियो देखूँगा आज से 5 साल 10 साल बाद तो शायद मुझे बहुत प्राउड फील होगा इस बात को लेकर के कि मैंने इस कंडीशन में टेंट लगाया और मैंने रात गुजारी। खैर अभी क्या करते हैं कि आपको बाहर का नज़ारा दिखाते हैं कि बाहर में क्या कंडीशन है। पूरे टेंट पे स्नो जमा है। और अब क्या करेंगे कि कॉफ़ी बनाएंगे। कॉफ़ी बनाने के लिए चाहिए पानी, और पानी हमारे पास है नहीं। कल रात का बर्तन भी पड़ा है, उसे भी धोया नहीं हमने, उसे भी धोने के लिए पानी चाहिए। तो ऐसा करते हैं कि हमें जाना पड़ेगा मार्केट साइड और वहाँ से पानी लाना पड़ेगा, क्योंकि जो बर्फ़ पिघला करके हमने पानी को बनाया था वो पानी ठीक नहीं था। जब मैंने पिया तो उसमें हल्का सा मिट्टी का स्मेल आ रहा था। और उसी से हमने खाना भी बना लिया और खा भी लिया, पता नहीं अब क्या था क्या नहीं था। खैर अभी पानी जा कर के हमें मार्केट से लाना होगा, फिर कॉफ़ी शॉफ़ी बनाएंगे
और 2 अंडा ले लेंगे। अंडे से हमें गर्मी मिल जाएगी और क्या होगा कि थोड़ी बहुत राहत मिलेगी हमें। और रात में ऐसा हो रहा था कि कोई भी चीज़, जैसे ये टॉर्च बार बार मुझे चार्ज करना पड़ रहा है और ये बार बार पता नहीं इसकी बैटरी ड्रेन हो जा रही है, मोबाइल की भी बैटरी ड्रेन हो रही है इतनी जल्दी जल्दी, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। एक तो नींद नहीं आ रही, ऊपर से ये सारी चीज़ें हो रही हैं। फिर मैंने क्या हुआ कि ट्राइपॉड उठाया तो ट्राइपॉड का एक टांग टूट गया। पता नहीं ठंड की वजह से टूटा या क्या था क्या नहीं था, लेकिन इसका एक टांग, ट्राइपॉड का एक टांग टूट गया। इसमें 3 टांग होते हैं, अब 2 टांग के सहारे हमें चलाना पड़ेगा। खैर ये सारी चीज़ें थी, तो चलिए फटाफट कॉफ़ी शॉफ़ी का जुगाड़ करते हैं और पीते हैं और थोड़ी अंदर गर्मी लाते हैं। ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत शानदार था, बहुत शानदार था। इसे एक बार लाइफ में आप लोग भी ज़रूर एक्सपीरियंस करना और मज़ा आएगा अगर ऐसा करोगे आप, लेकिन पूरा फुल सेफ्टी के साथ करना यार। मैंने थोड़ी सी बेवकूफ़ी की है मैट्रेस को लेकर के, बाकी सारी चीज़ ठीक थी। स्लीपिंग बैग भी बहुत अच्छा है। खैर तो चलिए अब फटाफट ना कॉफ़ी बनाते हैं और कॉफ़ी पीते हैं और बाहर का नज़ारा आपको थोड़ा दिखाते हैं। ऐसा है कि अंडा बॉयल हो चुका है, तो अच्छा ब्रेकफास्ट हमारा आज हो जाएगा। कॉफ़ी हमने पी लिया, सेब भी है, अंडा भी है। अब यहाँ से ब्रेकफास्ट करेंगे और फटाफट निकलेंगे हम श्रीनगर। तो ये था कैंपिंग का ये पूरा ब्लॉग। अब क्या करते हैं कि यहाँ सामान उठाते हैं और सामान वामान सारा पैक करके हम निकलते हैं श्रीनगर। और उम्मीद करते हैं कि आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ यार लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। फिर मिलेंगे किसी और डेस्टिनेशन पे। मेरा इरादा है सोनमर्ग में कैंपिंग करने का, और सोनमर्ग में -10 डिग्री टेम्परेचर से कम नहीं होता। तो आप कमेंट सेक्शन में बताओ कि अगर आप देखना चाहते हो माइनस टेम्परेचर का फिर से कैंपिंग सोनमर्ग में, मैं जाऊंगा और वहाँ पे जा करके कैंपिंग करूँगा। चलिए फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। और सब्सक्राइब कर देना यार, लाइक भी करना और कमेंट भी कर देना।